हेलो गाइस, तो आज हम आए हैं अपने गाड़ी को बाहर वाटर वॉशिंग करवाने के लिए। ये थोड़ा बहुत गंदा हो चुका है। मैंने रिसेंटली बारिश में चलाया था गाड़ी को, तो उसके वजह से थोड़ा गंदा हो चुका है। और ये रहा मेरा गाड़ी, ठीक है, थोड़ा मट्टी हो चुका है इसमें इंजन पे। तो आज हम अभी इसको बाहर धुलवाएंगे और आफ्टर लुक आपको देखने को मिलेगा एट द एंड ऑफ द वीडियो।